स्पार्क 24/7 चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों अगर आपके पास भी रेडमी का मोबाइल है या कोई एंड्रॉयड मोबाइल है तो आप उसमें किस प्रकार से रिंगटोन लगा सकते हो, आज के वीडियो में आपको ये बताने वाला हूँ। इसके लिए आपको फाइल मैनेजर में जाना होगा और आपको जो रिंगटोन लगानी है उसको सर्च बार में सर्च करना होगा। मैं सर्च कर लेता हूँ दोस्तों अगर आपको पता है कि जो आपको रिंगटोन लगानी है वो किस फोल्डर में और कहाँ पड़ी है तो आप मैनुअल भी वहाँ जाकर लगा सकते हैं। मैं इसको सर्च करके लगा देता हूँ दोस्तों आप देख सकते हो रिंगटोन आ गया। मैं इसको प्ले कर लेता हूँ दोस्तों। जैसे मैं इसे प्ले करूँगा ये MI डिफ़ॉल्ट प्लेयर में प्ले हो जाएगी दोस्तों। इसके बाद आपको ऊपर 3 डॉट पे क्लिक करना है और रिंगटोन एडिटर पे क्लिक करना होगा दोस्तों। मैं कर देता हूँ और दोस्तों इसमें आप रिंगटोन को जितना चाहो उतना रख सकते हो और आगे और पीछे से आप इसको काट सकते हो और प्ले करके भी देख सकते हो दोस्तों। और इसके बाद आपको सेट एज रिंगटोन पे क्लिक करना होगा। आप जैसे ही इस पे क्लिक करोगे ये रिंगटोन सेट हो जाएगी दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। थैंक यू दोस्तों।